तुम्हारे वीडियोस के भी व्यूज 100-200 पर रुक जाते हैं, तो ये साउंड इफेक्ट्स यूज कर लो, तुम्हारी वीडियो वायरल हो जाएगी। नंबर 1 बुश साउंड इफेक्ट। इसे ट्रांजिशंस या टेक्स्ट को तेजी से स्क्रीन पर लाने के लिए यूज करो, ये तुम्हारी वीडियो में एनर्जी डाल देता है। नंबर 2 पॉप साउंड इफेक्ट। जब भी स्क्रीन पर कोई नया एलिमेंट या इमोजी दिखाना हो, ऐसी लगा, ये व्यूअर की आंखों को स्क्रीन पर चिपकाए रखता है। नंबर 3 राइजर्स इफेक्ट। किसी ट्रिक या रिजल्ट को रिवील करने से पहले सस्पेंस बिल्ड करना है, राइजर यूज करो। बिना कॉपीराइट के ये साउंड्स कहाँ से मिलेंगे? कैप्शन पढ़ो और वीडियो को सेव कर लो और ऐसे ही कंटेंट के लिए फॉलो कर लो।